हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस कैसे हो? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस आज आपको व्यू दिखा रहे हैं वाराणसी नमो घाट का गाइस। व्यू दिखा रहे हैं गंगा जी का। देखिए ये गंगा जी का बहाव देखिए गाइस, पानी का कितना तगड़ा है। कुछ दिन पहले गाइस अभी नमो घाट पर जो है पानी का लेवल कम हुआ था, एंड आज के टाइम पे गाइस 2 दिन पहले बढ़ा है। देखिए बहुत ही खतरनाक व्यू लग रहा है गाइस पुल के ऊपर से वाराणसी गंगा जी का। देखिए कितना पानी बढ़ा है गाइस। एक बोट वहाँ खड़ी है, सॉरी गाइस एक शिप वहाँ खड़ी है। और देखिए ये व्यू वाराणसी नमो घाट का गाइस। शाम के टाइम पे यहाँ पे लोग आते हैं वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी करने के लिए, लोग रिकॉर्ड करते हैं। वाराणसी में गाइस सबसे फेमस घाट माना जाता है वाराणसी नमो घाट को गाइस। काफ़ी लोग यहाँ आते हैं व्यू लेने, एंजॉय करने, फ़ोटो क्लिक कराने। देखिए यहाँ पे एंड देखिए अभी जो है पानी का बहाव देखिए गाइस, एंड वहाँ तक पानी पूरा डूब चुका है। कुछ दिन पहले पूरा ये वाला हाथ एंड ये वाला हाथ दोनों के पास पानी नहीं था आसपास भी, लेकिन 2 दिन पहले गाइस अभी पानी बहुत ही तगड़ा बढ़ा है एंड वहाँ तक पूरा डूब गया है नमो घाट गाइस। देखिए अपना वाराणसी का नमो घाट गाइस पुल के ऊपर से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है। एंड अभी इधर का भी व्यू दिखाते हैं आप लोग को, कितना व्यू उधर पानी कितना है। एंड अभी देखिए आप लोग ये वाराणसी नमो घाट का देखिए गाइस, ये पूरा डूब गया है वाराणसी नमो घाट। देखिए आप लोग पूरी सीप नाव सब खड़ी है, एक वहाँ नाव चल रहा है छोटा सा। देखिए है वाराणसी नमो घाट गाइस। एंड पानी का बहाव देखिए आप लोग। चलिए उधर का व्यू दिखाते हैं अभी आपको, उधर कितना पानी गया है। देखिए ये है गाइस वाराणसी का नमो घाट जो कि डूब चुका है गाइस आज के टाइम पे। इसके पहले भी डूबा था, लेकिन पानी का जो लेवल था गाइस वो कम हो गया था, जिसके लिए सफाई नहीं हुआ था। इन लोग को आइडिया था भाई पानी का लेवल फिर से बढ़ेगा, इसके लिए वहाँ पे सफाई नहीं हो रहा था। एंड अलाउड भी नहीं है, वहाँ पूरा बैरिकेडिंग कर दी है, वहाँ से नीचे उतरने नहीं देंगे। तो आप लोग बाहर से ही व्यू का आनंद ले सकते हैं या फिर पुल के ऊपर से रिकॉर्ड करिए, कुछ भी करना है आपको। चलिए उधर का व्यू आपको थोड़ा सा दिखाते हैं अभी आके हम। तो गाइस इधर का व्यू देखिए आप लोग, एंड पानी का बहाव देखिए गाइस, कितना तगड़ा पानी का बहाव है। देखिए गाइस ये पुल के ऊपर से रिकॉर्ड कर रहे हैं एंड उधर तक पूरा पानी चला गया है। उधर का जो एरिया लोग घूमने के लिए जाते थे, देखिए वहाँ अस्सी घाट के ठीक सामने जो एरिया रहता था उधर का पूरा पानी, मतलब पूरा पानी से भर गया है। व्यू देखिए गाइस कितना तगड़ा पानी का बहाव है। इधर सनलाइट की वजह से थोड़ा वीडियो क्लियर नहीं होगा, मेरे को पता है गाइस, लेकिन देखिए पूरा इधर का भी घाट जो बना था नया वो सब कुछ डूब गया है। 2 दिन पहले ही पानी का बहाव इतना तगड़ा हुआ है, लेवल इतना तगड़ा बढ़ा है गाइस। एंड पुल पे भी देखिए बहुत जाम हो गया है गाइस। सब रिकॉर्डिंग के लिए खड़े हैं, सब लोग अपना फ़ोन निकाल के रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो सब बाइक सब रोड पे खड़ी कर दिए हैं, इसके लिए थोड़ा जाम है। देखिए आप लोग व्यू देखिए गाइस, ये था वाराणसी का नमो घाट। ये देखिए पानी का बहाव कितना तगड़ा है, पानी का बहाव गाइस बहुत ही ज़्यादा तगड़ा पानी का बहाव है। देखिए ये था वाराणसी का गाइस गंगा जी का रौद्र रूप। तो गाइस देखिए आप लोग थोड़ा सा पुल के और पास आए एंड यहाँ से व्यू देखिए वाराणसी नमो घाट का गाइस। पुल के थोड़ा सा पास में हम आए गाइस, देखिए यहाँ का व्यू, ये पूरा पानी भरा है गाइस। देखिए आप लोग पूरा ये नया वाला हाथ एंड ये पुराना वाला हाथ। देखिए पुल के पास से थोड़ा सा और आगे वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं गाइस। ये व्यू देखिए आप लोग काफ़ी ख़तरनाक गाइस। इधर तो पानी का बहाव थोड़ा कम है गाइस, उस साइड बहुत तगड़ा है। एंड देखिए ये व्यू वाराणसी नमो घाट का गाइस, पूरा वहाँ तक अलाउड है, पूरा बैरिकेडिंग कर दी है वहाँ, मतलब बाहर से वहाँ से भी देख सकते हैं गंगा जी का रौद्र रूप गाइस। देखिए बहुत ही खतरनाक लग रहा है गाइस। वाराणसी नमो घाट पूरा डूब चुका है वाराणसी नमो घाट गाइस। तो गाइस कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट करके बताओ। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से बहुत जल्दी गाइस, तब तक के लिए बाय गाइस।